हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल केसाइन किचन और मैं हूं गुलफ्सा खान। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं ओरियो लड्डू रेसिपी, जो बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनती है। बहुत ही फटाफट से बन जाती है रेसिपी, क्योंकि इसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। और ओरियो के लड्डू हैं तो ओरियो बच्चों को बहुत ही पसंद होती है, हम सभी जानते हैं। तो उसे मैंने थोड़ा सा न्यू लुक दिया है। तो आप लोग ज़रूर इसे घर में ट्राई कीजिए और अब आपके बच्चों के ये फेवरेट होने वाले हैं। रक्षाबंधन आ रही है, छोटे बच्चों के लिए ये काफ़ी अच्छा होगा। अपने छोटे भाइयों के लिए ज़रूर बनाएं। तो आइए देखते हैं हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत लग पड़ेगी। ये एक पैकेट मैंने ओरियो बिस्किट लिया है। ये अमूल बटर, आप कोई भी बटर इसके जगह में यूज़ कर सकते हो। और ये चॉकलेट सिरप लिया है। ये सिल्वर लीव्स ली है मैंने, जो चांदी का तबक भी इसे कहते हैं। अब एक ब्लेंडर जार में हम सारे ओरियो बिस्किट को अच्छे से क्रश करके डाल देंगे, 1 बाय 1। मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था तो इसलिए काफ़ी हार्ड हो गया था, इसीलिए वजह से ये थोड़ा सा क्रश करने में मुझे दिक्कत आ रही थी। आप इसे क्रश इस तरह से डाल दो और इसे अच्छे से पाउडर फॉर्म में हमें पीस लेना है। ध्यान रहे कि ब्लेंडर में बिल्कुल भी पानी ना डालें। ये देखिए, इस तरह से इसका पाउडर बना लेना है। अब एक बाउल में हम इस सारे पाउडर को निकाल लेंगे और इसमें 1 टेबल स्पून के करीब मेल्टेड बटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें 2 टेबल स्पून के करीब मिल्क ऐड करेंगे। सॉरी, मैं इसे बताना भूल गई थी इंग्रेडिएंट्स में। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। अब इसमें 1 टेबल स्पून के करीब हम चॉकलेट सॉस डालेंगे, इसे और भी ज़्यादा चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए। अब बच्चों को चॉकलेट तो बहुत ही फेवरेट होता है, हम सभी जानते हैं। बच्चे क्या, बड़ों का भी ये चॉकलेट काफ़ी फेवरेट होता है। अब इन सभी को मिक्स करके एक डो तैयार करेंगे। ध्यान रहे हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए, कुछ इस तरह से हमें डो तैयार करना है। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े काटकर इसके लड्डू बना लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाने हैं लड्डू की तरह। ये देखिए, कुछ इस तरह से। इसी तरह से 1 बाय 1 हम अपने सारे इसके लड्डू बना लेंगे। ये देखिए, अब हम सिल्वर लीव्स को लेंगे और इसके ऊपर इसकी कोटिंग करेंगे। ये मिठाइयों के ऊपर भी होती है, कितनी खूबसूरत लगती है, तो इसीलिए इसके ऊपर भी ऐसे हम हल्के हाथों से प्रेस करते हुए सारे लड्डू पर इसे अच्छे से लगा देंगे। मैंने इसे बहुत ही हल्के हाथों से प्रेस किया है। आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने काफ़ी प्रेस किया है, बट मैंने बहुत ही हल्के हाथों से इसे प्रेस किया है, क्योंकि ये बहुत ही थिन लेयर होती है तो बहुत जल्दी टूट जाती है। तो आप इसे सावधानी से ही ऐड करें। ये देखिए, कुछ इस तरह से। देखा, हमारे लड्डू में 4 चांद लग गया ना। इसी तरह से हमें सारे लड्डुओं पर कोटिंग करनी है सिल्वर लीव्स की। ये देखिए कितना अच्छा, कितना बढ़िया लग रहा है ये देखने में। तो हमारे ओरियो लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। रक्षाबंधन आ रही है तो कुछ मीठा तो ज़रूर होना चाहिए उसमें। और अगर आपके छोटे भाई हैं तो उसके लिए तो काफ़ी अच्छा चॉइस है ये। और आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस को मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करें, ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।